अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज मैं आप लोगों को सिरप और टैबलेट के बारे में बताऊंगा। ये सिरप और टैबलेट एलर्जी, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम में यूज़ की जाती है और ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे मोन्टलकार्ट एलसी के नाम से मिल जाएगी। और ये टैबलेट व सिरप आसानी से आप किसी भी मेडिकल से ले सकते हैं और इसमें साल्ट, मोन्टलकास्ट एंड लिवोसिट्राजिन होता है और ये आपकी कंडीशन के हिसाब से डॉक्टर रिकमेंडेड करते हैं और इसको डॉक्टर की सलाह से ही लें। इस इसके साइड इफ़ेक्ट जैसे कि डायरिया या चक्कर आना, ज़्यादा नींद लगना, इसलिए इसे ड्राइविंग करने में डॉक्टर मना करते हैं क्योंकि इसको खाने से नींद आती है। जो ऐसा काम जिस पे आपका ज़्यादा फोकस हो, उस काम को ना करें इस टैबलेट के लेने के बाद। ये टैबलेट बहुत ही अच्छी होती है और अपना काम जल्द ही शुरू कर देती है और ये एलर्जी में भी बहुत लाभदायक होती है। ऐसी और जानकारी के लिए दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए धन्यवाद।